बस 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 बस। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी साहब, दोस्त अहबाब, भाई उस्ताद, उम्मीद है खैरियत से होंगे जी। अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा करे और सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। तो दोस्तों भाइयों, आज मेरे पास ये गाड़ी है जी, निसान पेट्रोल है, 2010 मॉडल, पेट्रोल SE है। ठीक है जी, SE। तो उसमें मसला ये आ रहा है जी गाड़ी में कि गाड़ी जो है सलफ लगाते हैं, गाड़ी को क्रैंक ले रही है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो जैसा कि ये पास में देखा आपने कि ये गाड़ी मेरे पास हाँ आई थी, रिकवरी में आई थी। तो पहले पता नहीं है इसका कि क्या क्या मसला है इसमें, क्या क्या नहीं है। तो अभी इसको लगाते हैं जी स्कैनर, सबसे पहले वो चेक करते हैं जिसमें क्या मसला आ रहा है गाड़ी में। पहले इसको स्कैन कर लेते हैं। स्कैन करके तो देखते हैं जी क्या मसला आ रहा है इसमें। जितनी देर में गाड़ी स्कैन होती है उतनी देर में मैं आपको सेल्फ लगा के चेक करवाता हूँ जी। ये है जी, सेल्फ लगाते हैं इसको ज़रा। ठीक है जी, देख रहे हैं आप, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। सेल्फ ले रही है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो कोड चेक करते हैं जी, इसमें क्या कोड आ रहा है। कोड इसमें कोई भी नहीं आ रहा किसी किस्म का। गियर में चेक कर लेते हैं एक दफ़ा। गियर में जी, गियर में भी कोई इसका कोड नहीं आ रहा। तो ये जो निसान के जितने भी मॉडल्स हैं, इनमें इनने इस किस्म की कोई टेक्नोलॉजी है इसकी कि इसका अगर कोई केम सेंसर या क्रैंक सेंसर काम नहीं करेगा तो उसका कोड ही नहीं आएगा। ठीक है, उसका कोड नहीं आएगा। वो आपको कैसे चेक करना पड़ेगा, वो आपको उसकी सप्लाइयाँ पहले तसल्ली करनी पड़ेंगी, नहीं तो आपको सेंसर उसके चेंज करके चेक करने पड़ेंगे। ठीक है जी। तो इसके निसान से जो निसान है, निसान की जितनी भी गाड़ियाँ हैं, इनके क्रैंक और कीम सेंसर और उनकी वायरिंग में बहुत ज़्यादा इशू आता है। तो इस गाड़ी का भी चेक करते हैं जी। देख रहे हैं आप, गाड़ी क्रैंक ले रही है लेकिन जो गाड़ी है वो स्टार्ट नहीं हो रही। तो सबसे पहले इसका चेक करेंगे कि अपना जो कीम सेंसर इसके हैं उसमें सप्लाइयाँ चेक करेंगे। उसके बाद क्रैंक सेंसर में सप्लाइयाँ चेक करेंगे। तो उसके बाद आगे इसको चेक करेंगे जी। उसके बाद और को क्या क्या मसले इसमें गाड़ी में आ रहे हैं। तो वीडियो में जाने से पहले जी, तमाम दोस्त भाई जो नए हैं उनको चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और मैं ऐसे ही जो है जी अपना EFI गाड़ियों की ऑल टाइप गाड़ियों का अल्हम्दुलिल्लाह काम होता है। और चैनल मैंने इसलिए बनाया है कि अगर कोई गाड़ी मेरे पास आती है, कोई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मुझे खुद पता हो या कोई गाड़ी का ऐसा फॉल्ट मुझे मिले तो मैं भाइयों के साथ ज़रूर शेयर करूं। तो वीडियो को लाइक करें जी, शेयर किया करें दोस्तों के साथ, भाइयों के साथ। और मेरे 1000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं। और जो भाई नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है जी, वीडियो को जो है ले शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दिया करें। फिर भाई कोई कुछ भाई कहते हैं कि मुझे आपकी वीडियोज़ नहीं मिलती। तो वीडियो भाई कैसे मिलेंगी आपको, आपने बेल आइकन को प्रेस करना है तो आपको नोटिफिकेशन आएगा ना। बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि जो नई मैं वीडियो पोस्ट करता हूँ वो आपको सबसे पहले जो है आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप उसको वॉच कर सकें। तो चलिए जी, पहले इसको चेक करते हैं। इसको केम सेंसर की सप्लाइयाँ चेक करते हैं, क्रैंक सेंसर की सप्लाइयाँ चेक करते हैं। क्रैंक हो रहा है फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, क्या मसला आ रहा है इसमें। तो चलते हैं जी बाहर और बाहर चल के चेक करते हैं गाड़ी को। हाँ जी भाइयों, तो ये जनाब इसका केम सेंसर है राइट साइड पे। ठीक है जी, इसके राइट साइड पे 2 केम सेंसर है और लेफ़्ट साइड पे एक है, गाड़ी की तरफ मुँह करके। तो पहले ये 1 नंबर है जी, 1 नंबर में चेक करेंगे। इग्निशन आएगी, 12 वोल्ट आएंगे इसमें। इसकी थोड़ी बैटरी लो हो गई थी, उस वजह से ना ये 11 वोल्ट शो कर रही थी गाड़ी। 2 नंबर चेक करेंगे, 2 नंबर जो है वो ECM में होगी। ठीक है जी, 2 नंबर ECM से आएगी। और 3 नंबर जो है इसका ग्राउंड होगा। ठीक है जी। तो जी अब चलते हैं क्रैंक सेंसर की तरफ। ये ग्राउंड हो गया उसका, क्रैंक सेंसर चलते हैं तो उसके कनेक्शन ज़रा एक दफ़ा चेक कर लेते हैं जी। तो ये क्रैंक सेंसर काफ़ी शेयर जी, इसका क्रैंक सेंसर फ्लाई व्हील के साथ जो है काम करता है। ये गियर के आप ये देख रहे हैं, आप मैंने खोला हुआ है।
तो इसमें 1 नंबर चेक करेंगे जी। पहले 1 नंबर इसमें, हाँ 1 मिनट, ये मेरे ख्याल से मुझे मैंने कोई बड़ी चीज़ लेनी पड़ेगी क्योंकि टेस्टर जो है इसमें नहीं आ रहा। तो जी इसको चेक करते हैं जी। इसमें 1 नंबर में चेक करेंगे सेम जिस तरह हमने कीम सेंसर के चेक किए हैं। ये आप देख सकते हैं जी 1 नंबर में इसके 11 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है, 11 वोल्ट इसके आ रहे हैं 1 नंबर में। तो ये मेरे ख्याल थोड़ी बैटरी भी इसकी लो थी क्योंकि बैटरी जो है वो फुल चार्ज नहीं थी, इस वजह से 11 वोल्ट जो है वो शो कर रहा था। 2 नंबर में कुछ भी नहीं आएगा क्योंकि ये ECM को आउट जाएगी क्रिंग सेंसर की तरफ से सिग्नल। और 3 नंबर में इसका जो है वो ग्राउंड नहीं आएगा, ठीक है, ये देख रहे हैं आप, 3 नंबर इसका ग्राउंड ही है। तो क्रिंग सेंसर के कनेक्शन भी बिल्कुल सही है जी। और इसके बाद एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, ये जो सेंटर वाली वायर है इसकी, ठीक है, इसमें अगर आपका इंटेलिजेंट टेस्टर से ग्राउंड शो हो रहा है तो इसका ये मतलब है कि आपकी जो वायर है ECM तक वो भी बिल्कुल क्लियर है। आम 12 वोल्ट टेस्टर से ये शो नहीं करेगा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ जो इंटेलिजेंट टेस्टर है, वोल्टेज टेस्टर है, उससे ही शो करेगा। ये देख रहे हैं आप, उससे मैं टच कर रहा हूँ तो वो बता रहा है कि आपकी जो है ये वायर ECM को, ये जो वायर है ECM को पहुँच रही है। ठीक हो गया जी। हाँ जी भैया, तो यार ये देख सकते हैं आप, 1 2 और 3, ये 3 सेंसर हैं जी। ये तीनों को तीनों ख़राब हैं इसके। ये मैंने अपने पास से लगाया है सेंसर, ठीक है जी, क्रिंग सेंसर। और निसान की थ्योरी जो है, निसान की थ्योरी बहुत ही कम बंदे जो है जो निसान की थ्योरी को समझते हैं। इवन कि मैं भी अभी मैं कहूँ कि नहीं भाई मैं बहुत बड़ा जो है वो निसान का मेंटेनेंसर हूँ, वो बिल्कुल नहीं हूँ। हालांकि कभी कभार ऐसा होता है कि मैं खुद जो है वही इस काम पे जो है वो अटक जाता हूँ। हालांकि रोज़मर्रा की गाड़ियाँ जो है निसान सनी हो गई, दूसरी गाड़ियाँ अल्टीमा वगैरह आती रहती हैं, तो फिर भी ये डिफरेंट टाइप का, जब भी कोई गाड़ी बंद होकर आती है निसान की तो ये डिफरेंट टाइप का फॉल्ट लेके आती है। अच्छा, तो अब ये देखें जी, ये बेसिक जो ये जो सेंसर लगा हुआ है ये मैंने ऊपर से खोल के नीचे लेके आया हूँ। ये ऊपर जो है ये हेड के ऊपर लगा हुआ था केम सेंसर, ठीक है। तो इसके तकरीबन सेंसर जो है वो सारे एक ही टाइप के होते हैं। आप लगा सकते हैं, क्रिंग को केम पे लगा सकते हैं, केम को क्रिंग पे लगा सकते हैं, ठीक है। तो अभी जाके मुझे जो है इसके 4 सेंसर वो सही मिले हैं। तो अभी जाके मेरी गाड़ी जो है वो क्लियर हुई है, यही देख सकते हैं आप। तो अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ जी। गाड़ी मैंने स्टार्ट की थी लेकिन मैंने दोबारा गाड़ी बंद की है। और फॉल्ट देखा नहीं, मैं दिखाता हूँ आपको। पहले मैं गाड़ी में फ़ॉल्ट डालूँगा। ये आप केम सेंसर देख रहे हैं, ठीक है जी। बेसिकली ये वाला केम सेंसर और जो नीचे वाला क्रिंग सेंसर है ना, जो मैंने आपको अभी दिखाया है, इन दोनों की आपस में जो है क्या लें कि टाइमिंग एक ही होती है, ठीक है। ये इसका मैं अब ग्रिप उतार दूंगा ना, गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो है ये आप देख रहे हैं इसके नीचे, 1 मिनट में इसको निकाल के दिखाता हूँ आपको, सही नज़र आ जाए ज़रा। ये जो केम सेंसर लगा हुआ है इसका ग्रिप उतार देंगे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। मैं चेक भी करवाता हूँ आपको, आप ज़रा थोड़ा वेट करें क्योंकि इस पर जो है मैं तकरीबन 8 से 10 घंटे काम कर चुका हूँ और अभी जाकर अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी मैंने क्लियर की है। ये देख रहे हैं आप, इसका भी अगर ग्रिप उतार देंगे फिर भी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। जस्ट और जस्ट ये जो सेंसर लगा हुआ है, ठीक है, इसका ग्रिप उतारेंगे तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। और मज़े की बात है, इसका ग्रिप उतारेंगे तो क्रैंक सेंसर का कोड आएगा, केम सेंसर का कोड हरगिज़ नहीं आएगा, क्रैंक सेंसर का कोड आएगा, ठीक है। हालांकि ये लगा, ये देखें लगा हुआ है ये केम के ऊपर, ये भी केम के ऊपर लगा हुआ है और ये भी जो है केम के ऊपर लगा हुआ है, ठीक है। लेकिन कोड जो है वो क्रैंक सेंसर का गाड़ी सेट कर रही थी। हालांकि पहले गाड़ी कोई भी कोड सेट नहीं कर रही थी, जब मेरे पास गाड़ी आई है कोई कोड नहीं था इसमें, बिल्कुल सही थी। तो अभी देखिएगा जी, पहले मैं आपको चेक करवाता हूँ, गाड़ी माशाल्लाह ओके है, तो फिर मैं आपको इसका ग्रिप उतार के चेक करवाता हूँ जी। गाड़ी इसका जी सेंसर का ग्रिप उतार के गाड़ी स्टार्ट करवा के चेक करवाता हूँ। ये देखें जी, ज़रा गाड़ी में करने लगा हूँ स्टार्ट, ठीक है जी। ये देख सकते हैं आप, गाड़ी भी बिल्कुल क्लियर है। कोड भी मैं आपको चेक करवाता हूँ, कोड भी देखें ज़रा आप। तो यार ये जो निसान की गाड़ी आपके पास जब भी कोई बंद होके आती है गाड़ी, आप बहुत सारा टाइम लिया करें। और ख़ास तौर पे ये पेट्रोल गाड़ी 8 सिलेंडर है,
तो ये जो भाई बाहर कंट्रीज़ में काम करते हैं, दुबई में हो गए, जिस तरह मैं अभी सऊदी अरबिया में हूँ, सऊदी अरब में हो गए, तो ये जो हमारे मैं बात करने लगा हूँ, तो ये जो बहुत ज़्यादा कस्टमर को जल्दी होती है ना, तो जल्दी वाली गाड़ी और वो भी इस फॉल्ट के लिए पकड़ना, मैं समझता हूँ कि अपने ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा बोझ डालने वाली बात है। तो ये जो बंदा था, इसको बहुत जल्दी थी, कहता था कि मुझे भाई आज ही गाड़ी चाहिए, वरना पता नहीं क्या कुछ हो जाएगा। ठीक है, तो उसकी वजह से फिर मैंने जो है आज कोई बाहर काम नहीं पकड़ा, कोई काम नहीं किया, तो फिर आज मैं सुबह से इसी गाड़ी को लगा हुआ हूँ। ठीक है, तो माशाल्लाह गाड़ी तो मैंने ओके कर दी है इसकी। है गाड़ी को मैं बंद करता हूँ अभी। ये तो गाड़ी मैंने क्लियर कर दिया, अभी तो गाड़ी तो बिल्कुल ठीक है। तो अब मैं उस सेम पोजीशन में, पहली वाली पोजीशन पे गाड़ी को करने लगा हूँ, जिस पोजीशन में गाड़ी मेरे पास आई थी। तो जी मैं क्या करूँगा जी, इसका मैं उतारूँगा फ़िश। ठीक है जी, इसका फ़िश उतार दिया मैंने, देख रहे हैं आप। अच्छा अब देखिएगा आप ज़रा, फ़िश उतार दिया जी उसका। स्टार्ट करते हैं गाड़ी। ठीक है जी, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अच्छा अब मैं उसका ग्रिप वापस लगाता हूँ। अच्छा जस्ट ये ग्रिप है। ठीक है जी, ये जो सेंसर आगे की तरफ लगा हुआ है, ये देख रहे हैं आगे की तरफ सेंसर लगा हुआ है, इसका ग्रिप वापस लगाते हैं। अब वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, लेकिन नेक्स्ट टाइम अगर भाइयों के पास ये गाड़ी आती है कोई इस फॉल्ट के लिए, तो वो जो है आराम से इजी पुरस्कून होकर ही गाड़ी को चेक कर सकते हैं। देखें सप्लाइयाँ भी मैंने आपको दिखा दी हैं, इसकी सप्लाइयाँ फिर रिपीट कर देता हूँ। एक नंबर जो होती है ना इसकी, ये होती है 12 वोल्ट इग्निशन। 2 नंबर जो होती है इसकी, ये आउटपुट जाती है ECM में। और 3 नंबर जो होती है, ये इसकी होती है ग्राउंड। ठीक है जी, इंजन ग्राउंड कह लें आप। ठीक है, तो अब अच्छा अभी देखिए, इसका मैंने ग्रिप उतार दिया है, इसका लगा दिया है। अभी आप देखेंगे अभी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। मे भी कोड भी कोई ना आए, ये भी ऐसा देखिएगा। तो उसको एक दफ़ा बंद करके ऑन करता हूँ। ठीक है जी, ये देखें आप ज़रा, कोड चेक करते हैं जी अभी इसका ज़रा। अब अगर ये ऊपर वाला सेंसर ख़राब होगा, चेक लाइट नहीं आएगी साली, तो क्या करेंगे मुझे बताएं आप लोग। इस किस्म की क्या मैं कहूँ, इंसान वालों को टेक्नोलॉजी इन्होंने दी हुई है कि बंदे के पास 5 माइंड होना तो वो भी कम है इस गाड़ी को ठीक करने के लिए। 5 दिमाग होना बड़े बड़े, तो वो भी कम है इसको ठीक करने के लिए। अच्छा ये देखें आप, अब इसने कह दिया जी VTC इनटेक साइड वाल्व कंट्रोल बैंक 1। अच्छा मैंने ग्रिप किसका उतारा है और कोड देखें किसका आ गया है। ग्रिप मैंने उतारा है ऊपर वाले केम सेंसर का, तो गाड़ी कोड जो है वो दे रही है, टाइमिंग का कोड दे रही है P0011। आप अभी सर्च करें जाकर गूगल पे, वो बताएगा आपको। ठीक है, सिस्टम कह रही है वाल्व सोलेनॉइड भी कह रही है ना, इनटेक साइड वाल्व कंट्रोल सिस्टम बैंक 1। अच्छा अभी ये देखें जी, पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की हुई है लैंड क्रूज़र की, ये बिल्कुल वही जो है ना, ये देख सकते हैं आप, ये वही सीन आ गया अभी। अच्छा मैंने केम सेंसर का ग्रिप उतारा है, कोड आ गया जी P001 VTC इनटेक साइड वाल्व कंट्रोल। ठीक है, हालांकि यहाँ पे केम सेंसर बैंक 1 का कोड देना चाहिए इसको, केम सेंसर बैंक 1 का सेंसर 1 या सेंसर 2 का कोड आना चाहिए, बेसिक जो ओरिजिनल मतलब जिसको करेक्ट बताना चाहिए। अच्छा अभी देखिए आप ज़रा, आपके सामने मैंने सिर्फ और सिर्फ गाड़ी स्टार्ट है, सिर्फ और सिर्फ और क्या किया, ये देखिए वीटेक का ग्रिप लगा हुआ है, ये कोड भी आया, उसको गूगल पर चेक करेंगे तो वो बताएगा भाई वीटेक चेक करो, इसकी टाइमिंग चेक करो। जो पहले मैं बहुत ज़रा जो है, अभी भाई मैं उसकी तरफ नहीं जाऊँगा, क्योंकि जब से मैं लैंड क्रूज़र का मैंने फॉल्ट क्लियर किया है, मेरी एक वीडियो है हाउ टू डायग्राम अपना P001 टाइमिंग ऑफ एडवांस लैंड क्रूज़र की, वो भी आप जाकर वॉच कर सकते हो। तो अभी आपको देख लें, पहले कोई कोड नहीं था, फिर गाड़ी मैंने जो है स्टार्ट की, इसका केम का ग्रिप उतारा,
तो कोड उसने सेट किया है P0021। जब मेरे पास ये गाड़ी आई है तो ऐसे ही मेरे पास बंद गाड़ी आई है। आपने शुरू में देखा, मैंने रिकवरी से उतरवाई थी, गाड़ी बंद थी। तो अच्छा, अभी इसका ग्रिप उतारता हूँ जी मैं, इसका ग्रिप उतारता हूँ। अभी ये देखें, ग्रिप उतार दिया। अब गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। ये बेसिक चीज़ें जो चेक करने वाली होती हैं वो ये होती हैं। नेक्स्ट टाइम अगर हमारे पास कोई गाड़ी आती है, फॉर एग्जांपल किसी का ऊपर वाला सेंसर ख़राब है इस साइड का, जो मैंने पहले उतारा था, तो क्या कोड आ रहा है जी, P0021 कोड आ गया। हालांकि नहीं, P0021 नहीं, P0431 या इस तरह को कोई कोड आना चाहिए, ठीक है। हाँ, इस तरह कोई कोड आना, लेकिन वो देखिए P0021 उस गाड़ी ने कोड सेट किया है। अच्छा, अभी देखिएगा आप, उसका सेंसर का ग्रिप उतारा है, तो सेंसर का ग्रिप उतार दिया जी। दोबारा इसको मैं स्टार्ट करने लगा हूँ गाड़ी को जी। अच्छा, गाड़ी स्टार्ट हो गई है जी। कोड चेक करते हैं अब क्या आ रहा है। लाइव ड्रामेबाजी में आपको दिखा रहा हूँ ये निसान की ना, लाइव, ठीक है। कोई इसमें है आपके सामने ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ, आपके सामने कर रहा हूँ, ठीक है। ये वीडियो अगर आप वॉच करेंगे, बहुत ध्यान से देखेंगे बार बार इसको, तो आपको निसान के बारे में काफ़ी सारा इस वीडियो में नॉलेज मिलेगा, ठीक है। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, जो भाई ये फुल वीडियो देख लेगा, नेक्स्ट टाइम वो अगर कोई निसान आती है तो उसको बेफिक्र होकर ये देखें। अब ये देखें जी, अब बैंक 1 का आ गया है, ठीक है, बैंक 2 बैंक 1, यानी ये अब ये P00, ये देखें पहले ये आ रहा था ना P001, अब ये आ रहा है P0021। तो ये देखें, अब केम सेंसर का ग्रिप मैंने उतारा है, तो भाई साहब कोड आ रहा है P0021। तो नेक्स्ट टाइम अगर कोई गाड़ी आती है हमारे पास ये कोड लेके, तो हमने, अच्छा एक मिनट यार, इसको मैं आपको सर्च भी करके दिखा देता हूँ भाई, मेरे पास इंटरनेट भी अवेलेबल है। ये अब लाइव देखें ज़रा, ऐसा अभी मैं इसको सर्च कर रहा हूँ। तो ये देखें भाई साहब, ये क्या दिखा रहा है, इसको ओपन करते हैं ज़रा, एक मिनट। P0021 देखिए क्या दिखा रहा है, इमेजेस निकालते हैं। तो ये देखें, ये देखें, ये देख लें, ये देख लें, ठीक है, ये देख लो ऊपर, ये देख लें, ये देख लें। अब बंदा इन चीज़ों के पीछे भागेगा P0021 के। हालांकि मैंने अभी आपके सामने जस्ट उसका ग्रिप उतारा है, ठीक है। तो इन चीज़ों के पीछे बंदा भागेगा तो आखिर में क्या निकलेगा, हमारा सेंसर निकलेगा, उसका ग्रिप निकलेगा। ये देख रहे हैं आप, ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं। एक भी यहाँ पे ऐसी पिक्चर नहीं है जिससे वो कह रहा हो कि यार इसका केम सेंसर भी चेक करो। ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं। इसने भी टैपर्ड कवर खोला हुआ है, इसने भी VVT निकाला हुआ है, इसने भी निकाला हुआ है। सब जगह पे आपको ये VVT ही नज़र आएगा। तो आप ये देखें, तो आप वो जो है फ़ौरन VVT को ही पकड़ेंगे, ठीक है। तो हालांकि मैंने आपके सामने इसको सर्च भी किया, ये देख सकते हैं आप। अब वापस जाएंगे। तो कहने का मकसद है कि निसान, हालांकि टोयोटा का तो मुझे नहीं पता था, लेकिन निसान इस गाड़ी का मुझे आइडिया था कि भाई हो सकता है ऐसा। लेकिन टोयोटा जो थी, जो मैंने पहले गाड़ी भी, मेरी वीडियो भी माशाल्लाह वायरल है, बहुत सारे बंदे देख रहे हैं, दुबई में भी बंदे देख रहे हैं, इधर भी देख रहे हैं। तो उस गाड़ी का मुझे 1% भी नहीं था, मुझे मेरे माइंड में था कि भाई उसका केम सेंसर की वायरें गलत हो सकती हैं लैंड क्रूज़र की, तो वो उसकी वजह से वो कोड आ रहा है। तो अभी ये देखें आपके सामने, मैंने इसके फिश उतारे हैं, गाड़ी स्टार्ट है, मसला मसाइल कोई नहीं है गाड़ी का, ये देख सकते हैं आप। हालांकि दोनों कैम जो केम सेंसर है उसको मैंने ग्रिप उतारा, फिर दूसरे का उतारा, गाड़ी स्टार्ट है, कोड ये आ रहा है। तो क्रिंक सेंसर और जो आगे वाला इसका केम सेंसर है ना, उसकी अब ये इन्होंने क्या किया हुआ है कि इन दोनों की टाइमिंग आपस में मैच करवाई हुई है। क्रिंक सेंसर और आगे वाला सेंसर मैंने आपको जो बताया, जिसके मैंने आपको कनेक्शन बताया है, वो अगर उन दोनों में से कोई एक अगर काम नहीं करेगा तो गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट ही नहीं होगी। और ये जो ऊपर वाले हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो ऊपर वाले हैं इनमें से अगर कोई काम नहीं करेगा तो गाड़ी स्टार्ट होएगी। ये जो लगा हुआ है सेंसर, वो वाला, ये ख़राब होगा तो फिर भी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। और उसके बाद ये वाला जो लगा होगा, ये वाला, देखो ये तो वैसे मैं घर को उतारा हूँ इसका, ये वाला ख़राब होगा तो फिर भी गाड़ी स्टार्ट होगी, ठीक है। तो कौन सा सेंसर है जी, जो
ख़राब होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, वो ये है, ठीक है। ये वीवीटी के ब्रेक ऊपर लगा हुआ, ये ख़राब होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। उसके बाद नीचे क्रीक सेंसर जो है वो आपने देखा पहले, वो ख़राब होगा तो गाड़ी फिर भी स्टार्ट नहीं होगी। तो ये थी आज निसान पेट्रोल के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन थी, जो कि पहले भी जो मेरे पास थी एक्सपीरियंस था, और जो आज मैंने किया खसूसी इस गाड़ी को मैंने पूरा दिन टाइम दिया, इसका फॉल्ट पकड़ा, गाड़ी को ठीक किया। तो मैंने सोचा कि चलो मेरी वजह से अगर कोई भाई किसी उस्ताद की हेल्प हो जाए तो मेरे लिए इससे खुशी की बड़ी बात नहीं है। तो ये वीडियो मैंने इसलिए सब भाइयों के लिए बना दी इन्फॉर्मेशन जो मेरे पास थी। आप लोग इन्फॉर्मेशन को शेयर भी किया करें। इन्फॉर्मेशन अगर मेरे से आपको कुछ सीखने को मिलता है, मैं एक नाचीज़ सा बंदा हूँ, लेकिन मेरी ये कोशिश होती है कि इल्म जो है जितना फैलाया जाए उतना कम है। तो अगर किसी की हेल्प हो जाए मेरी वजह से, कोई थोड़ा रिज़्क किसी को मेरी वजह से मेरी वीडियो देख के किसी को कोई वसीला कह लें कोई बनता है, किसी गाड़ी का ठीक होती है गाड़ी को मेरी वीडियो देखे, तो मेरे लिए इससे जो है वो बड़ी बात कोई नहीं है, मुझे बहुत ही इंतहाई खुशी होगी। और मेरा कुछ ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है यूट्यूब पे। मैं बस अभी मैं 13 मार्च में मैंने 13 अगस्त में मैंने ज्वाइन किया था यूट्यूब को। तो माशाल्लाह भाइयों ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया मुझे। कोई दुबई में कोई भाई हैं, कोई सऊदी अरेबिया में भी हैं, पाकिस्तान में भी लोग देखते हैं, और अभी तो माशाल्लाह यूएसए में भी मेरी काफ़ी सारी वीडियो जो है वो वॉच हो रही हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह भाइयों की सपोर्ट से मैं जो है इंशाअल्लाह ऐसे ही जो एक्सप्लेनेशन करता रहूँगा जी गाड़ियों की। कोई अगर फॉल्ट मुझे लगता है कि भाइयों के साथ शेयर करना चाहिए तो वो मैं इंशाल्लाह ज़रूर किया करूँगा। तो ये जी थी निसान पेट्रोल है जी, 2010 मॉडल। इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन थी। करिंग P0335 और P0340 इसके इस कोड के रिलेटेड, और P0021 और P0011 ये है, P0011 ये है, और P0021 ये है, ठीक है जी। तो ये इन्फॉर्मेशन दीजिए आज मैंने समझा भाई के साथ शेयर कर। तो वीडियो आज थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन ये बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। जो भाई काम करते हैं मोस्टली निसान का, और जो कंप्यूटराइज EFI गाड़ी का काम करते हैं, प्रोग्राम वगैरह जो करते हैं, तो ये आज मेरा थोड़ा सा एक्सपीरियंस था भाइयों के साथ। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और दूसरे भाइयों के साथ भी इंफॉर्मेशन शेयर किया करें, क्योंकि ये सदका जारिया होता है, ठीक है जी। तो सदका जारिया में हिस्सा लेना अब मुझे भी सवाब है। आप अगर फिर शेयर करते हैं किसी को, या अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं फिर आपका इत्तेफाक होता है किसी ऐसी गाड़ी से या किसी ऐसे दोस्त भाई उस्ताद से जो कि इस गाड़ी में फंसा हुआ है, उसको नहीं पता, आप उसको सजेस्ट कर सकते हैं, उसको बता सकते हैं कि यार इस तरह इस ये मसला भी हो। तो कहने का मकसद है कि अब मैं थोड़ी ज़्यादा एक्सप्लेनेशन पे चला गया हूँ। कहने का मकसद है कि ये जो वीडियो मैं कोई भी वीडियो मैं बना रहा हूँ यूट्यूब पे किस लिए बना रहा हूँ, ताकि मेरी वजह से अगर कोई भाई, कोई उस्ताद, मोज़्ज़ कोई देख के अपना काम को ठीक करे, और फिर मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखे, मुझे सपोर्ट करे, और वीडियो को जो है अपने दोस्तों को सजेस्ट किया करें, वीडियो को शेयर किया करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें नए हैं तो मिलते हैं जी किसी ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में। क्योंकि ये मैं पहले तो सोच रहा था कि लाइव आऊँ, लेकिन लाइव असल में मेरा कुछ थोड़ा सेटअप इस तरह का नहीं है, मैं लाइव नहीं आ सका। तो इंशाल्लाह फिर किसी दिन इंशाल्लाह हुआ तो ज़रूर इंशाल्लाह लाइव आऊँगा इसी तरह के किसी फॉल्ट पे। तो मिलते हैं जी किसी नेक्स्ट ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो में। तो भाई बंदा ना चीज़ को इजाज़त दें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह नेगबान, दुआ में याद रखिएगा।